तो ये देखिए दोस्तों हमारे तरफ इतनी जोर से बारिश हो रही है, बहुत ही जोरों शोरों से बारिश हो रही है दोस्तों। 10 दिनों से दोस्तों बारिश नहीं हो रही थी, इतनी गर्मी थी इधर। अब हमारी तरफ बारिश बहुत जोर से होने लगी। ये देखिए दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ हमारी तरफ बारिश कितना तेज हो रहा है दोस्तों। फाइनली अब ठंडा ठंडा मौसम हो जाएगा दोस्तों, इतनी गर्मी हो रखी थी। ये देखिए